तो अल्लाह के वास्ते बच्चों बदतमीज़ ना बनना अपनी बीवियों के साथ। याद रखना मेरी बातों को। वो जो गीत तुमने सुना नहीं मेरी उम्र भर का रियाज था, मेरे दर्द की थी वो दास्तां जिसे तुम हंसी में उड़ा गए। अगर अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत देखना चाहते हो, आलीशान देखना चाहते हो, अपने अखलाक अच्छे कर लो। अपने रिश्तों में वालिदैन के पाँव धोकर पिएं, उनकी दुआएं ले लें। माँ बाप की दुआ वहाँ पहुँचा देती है जहाँ बैतुल्लाह की सारी ज़िंदगी की बंदगी भी नहीं पहुँचाती।